अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं भाई। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो भाई आपका भाई आप लोगों के लिए एक चीज़ लेकर आया भाई, बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। सफ़नोल सिरप का नाम है, कफ सिरप है। तो खुशक खांसी हो, बदगमी खांसी हो भाई, बहुत मुफीद है ये। 145 रुपये 140 रुपये पाकिस्तानी प्राइस है इसका। ठीक है, तो भाई हर्बल दवा का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो छोटे बड़े दोनों के लिए मुफीद है। दूसरा इसकी एक ख़ास बात भाई, ये शुगर फ्री है, इसमें नो शुगर है, नो अल्कोहल है। तो बेस्ट सिरप है भाई खांसी के लिए, और मेरा ये रेकमेंड है आप लोग भाई इसको इस्तेमाल करो, तो इंशाल्लाह ज़रूर इसका बेनिफिट होगा।